हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे पक्षियों के नाम। बर्ड्स नेम हिंदी और इंग्लिश दोनों में। चलिए स्टार्ट करते हैं। पिकॉक, मोर, पैरेट तोता, टूकन टूकन, फ्लेमिंगो राजहंस, नाइटिंगेल बुलबुल, हैन मुर्गी, पेंगुइन पेंगुइन, वल्चर गीध, मैना मैना, क्वैल बटेर, फीजेंट तीतर, रोबिन कलचूरी, कोक मुर्गा, ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग, स्पैरो चिड़िया, पिजन कबूतर, क्रो कौआ, आउल उल्लू, डक बतख, क्रेन सारस, किंगफिशर रामचिरैया, कुक्कू कोयल, ईगल चील, स्वान हंस, होक बाज, वुडपैकर कठफोड़वा, हुप्पू हुदहुद। थैंक्स फॉर वॉचिंग।